नमस्ते दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे HP 419 InkTank प्रिंटर की आम समस्याओं का हल। अगर आपके प्रिंटर में कोई समस्या है तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रिंटर को बंद करें और पावर कोड निकाल दें। फिर से प्रारंभ करें और दिखाएं कि क्या समस्या है, क्या प्रिंटर सही से चल रहा है। अगर प्रिंटर में प्रिंटिंग क्वालिटी में समस्या है तो प्रिंट हेड को साफ करना होगा। इसके लिए प्रिंट हेड को हटाकर कॉटन स्वैब और प्रिंट हेड क्लीनर से साफ करें। कभी कभी इंक टैंक में समस्या होने से प्रिंटर काम नहीं करता है। इंक टैंक को बाहर निकाल कर देखें कि क्या इंक सही तरह से फ्लो कर रहा है या नहीं। कई बार ड्राइवर्स या सॉफ्टवेयर की समस्या से प्रिंटर सही से काम नहीं करता। अपनी प्रिंटर के लेटेस्ट ड्राइवर्स और सॉफ्टवेयर को अपडेट करें और देखें क्या समस्या हल होती है। अगर कुछ भी ऊपर के स्टेप से समस्या हल नहीं होती है तो प्रिंटर को रीसेट करें। इसके लिए प्रिंटर की सेटिंग्स मेन्यू में जाएं और रीसेट ऑप्शन चुनें।